नमस्कार। आजकल लोगों को सूखी खांसी बहुत ज़्यादा शुरू हुई है मौसम के बदलने पे, तो लोग दवाई लेने आते हैं। ठीक है, दवाई अपनी जगह काम करती है, लेकिन दादी माँ के पुराने नुस्खे भी आज़माने चाहिए और वो नुस्खे काफ़ी कारगर होते हैं। तो आपको कुछ नहीं करना है, एक आधी चुटकी सेंधा नमक ले लीजिए और उसमें 1 चम्मच शुद्ध आप शहद मिला लीजिए, खूब फेंट के, और धीरे-धीरे उसको स्वाद लीजिए, उसका चाटिए। ठीक है, तो उससे सूखी खांसी बहुत जल्दी आराम करेगी इन दवाइयों के साथ-साथ में, या अलग से भी कर सकते हैं अगर शुरुआत हो रही है और आप दवाई नहीं ले पाएँ। नमस्कार।